ये 400 फिएट ट्रैक्टर के इंजेक्टर है, ठीक है। 1063 नंबर है इसका। 10,000 1063, हाँ ठीक है। 3 स्टार वाला बढ़िया है। ये अलगाजी ट्रैक्टर की नोजल है, ठीक है। और प्रेशर 180 प्रेशर है इसका, ठीक है। ये नोजल अब फ्यूल आ रहा हो ना, ये नोजल ख़त्म होती है, ठीक है। ये नोजल ख़त्म है, कमज़ोर है बिल्कुल, ठीक है। लेकिन अभी इसमें यही लगाएंगे।